जीएनएल में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त जीएनएल, आप देख रहे टेक जीएनएल। तो आज हम बात करेंगे वेल्डिंग मशीन के बारे में। ये पावरटेक्स की ये वेल्डिंग मशीन है, तो उसका अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग बताएंगे। ये 200 एम्पियर की वेल्डिंग है, IGBT से लैस है दोस्तों ये मशीन, और नई जनरेशन के लिए। और इसमें आप 4 mm का रॉड कंटिन्यूस 12 घंटा इस्तेमाल कर सकते हो, और 3.15 mm का रॉड 24 घंटे इसका इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तों। तो इसका अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग बताएंगे इस वीडियो में। तो अभी हम इसको खोल के फिर वेल्ड करके टेस्ट करके बताएंगे इस वीडियो में। तो अभी हम इसको खोलेंगे फिर टेस्ट करके बताएंगे इसके साथ क्या क्या आइटम आता है। तो अभी हम इसको खोल के बताएंगे इस मशीन के साथ क्या क्या आइटम आता है। तो अभी हम इसको खोलेंगे फिर टेस्ट करके बताएंगे। ये इसका वारंटी कार्ड के लिए इसके साथ दिया गया है। ये 1 ईयर की कंपनी वारंटी बोल रही है, और ये इसका लोगो दिया गया है पावरटेक्स का। और इस प्रोडक्ट में इसके साथ ये केबल क्वालिटी इसके साथ बेस्ट दी गई है, और ये अर्थ के लिए अर्थ तक क्लैप। और दोस्तों ये वेल्डिंग बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की है। इसके साथ ये केबल क्वालिटी बहुत ही 2 मीटर इसके साथ ये केबल दिया गया है, और होल्डर की क्वालिटी बहुत ही बेस्ट दी गई है दोस्तों इसके साथ। और ये बहुत ही अच्छा इसके साथ होल्डर, लाइट वेट में अच्छी क्वालिटी का होल्डर इसके साथ दिया गया है, और 2 मीटर लंबा इसके साथ ये केबल दिया गया है। और ये अर्थ के लिए भी ये केबल इसके साथ 2 मीटर से 1.5 मीटर समथिंग ये अर्थिंग के लिए विथ कलम के साथ ये दिया गया है दोस्तों। और ये रहा मेन कंटन। ये वेल्डिंग बहुत ही हाई क्वालिटी की वेल्डिंग है दोस्तों। ये इसके साथ ये मेन कंटन है दोस्तों। 200 एम्पियर की वेल्डिंग है, और बहुत ही हाई क्वालिटी की वेल्डिंग है। और इनपुट पावर इनपुट के लिए केबल ही बहुत ही लंबा इसके साथ ये केबल दिया गया है पावर इनपुट के लिए। ये भी 2 मीटर समथिंग होगा मेरे ख्याल से। और ये इनपुट पावर के लिए क्लैंप, और ये दोनों अच्छी तरह से ये बेस्ट क्वालिटी का दिया गया है दोस्तों इसके साथ। और पीछे ऑन ऑफ करने के लिए बटन दिया गया है, और आगे डिस्प्ले दी गई, और ये स्लो फास्ट में चलाने के लिए इसके साथ ये दिया गया है। और ये बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की वेल्डिंग है, IGBT से लैस है दोस्तों। ये कंटिन्यूस इसमें 4 mm का यानी कि 4 mm का रॉड 12 घंटा कंटिन्यूस इससे इस्तेमाल कर सकते हो। और ये 3.15 mm का रॉड आप इसमें कंटिन्यूस 24 घंटे इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तों। ये बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की वेल्डिंग है। तो अभी हम इसको वेल्ड करके टेस्ट करके बताएंगे। और इसका वेट 10 kg है, 10 किलो इसका वेट है। और बहुत नया वर्जन में अभी लॉन्च की है 8 जनरेशन के लिए, और बहुत ही अच्छी वेल्डिंग है दोस्तों। तो इसका अभी हम इसको वेल्ड करके टेस्ट करके बताएंगे दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों। तो अभी हम इसको वेल्ड करके टेस्ट करके बताएंगे दोस्तों। चलिए दोस्तों, तो अभी हम इसको टेस्ट करके बता रहे हैं। ये पावरटेक्स की वेल्डिंग मशीन है 200 एम्पियर की, और IGBT से लैस है दोस्तों। इस मशीन के बारे में बता रहे हैं दोस्तों। तो इसको वेल्ड करके टेस्ट करके बता रहे हैं दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक दोस्तों ज़रूर कीजिए। तो अभी हम इसको, ये होगी चालू, डिस्प्ले में बता रही है दोस्तों। तो अभी हम, ये मेरे पास 3.15 mm का रॉड है दोस्तों। तो इस रॉड से इस्तेमाल करके बताएंगे दोस्तों इस वीडियो में। ये किस तरह से वर्क करती है उसके बारे में बताएंगे दोस्तों। ये 3 ये, और फास्ट में कटिंग करने के लिए भी 200 एम्पियर पे रखनी पड़ती है। ये अभी होगी 200 एम्पियर। तो अभी हम इसको कट करके बताएंगे दोस्तों। ये कट हो गया दोस्तों। ये वेल्डिंग बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की वेल्डिंग मशीन है दोस्तों। तो इस वेल्डिंग को हम टेस्ट करके बता रहे हैं दोस्तों, और कंपनी इसकी 1 ईयर की वारंटी बोल रही है दोस्तों। और ये बहुत ही बेस्ट क्वालिटी की वेल्डिंग है दोस्तों। और IGBT टेक्नोलॉजी से, नई टेक्नोलॉजी की नई जनरेशन के लिए, युवा जनरेशन के लिए, 8 जनरेशन के लिए ये मशीन बनाई गई है दोस्तों। तो इसका अनबॉक्सिंग एंड टेस्टिंग बता रहे, वेल्ड करके टेस्ट करके बता रहे दोस्तों इस वीडियो में। और इसकी कंपनी प्राइस है, बोल रही है
9,200 रुपीज़, यानी कि 9,200 रुपया इसकी प्राइस बोल रही है और 1 ईयर 1 साल की इसकी वारंटी बोल रही है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक कीजिए। पावर टूल्स और मशीन टूल्स और इलेक्ट्रिक से जुड़ी सारी जानकारी इस चैनल पे मिलेगी, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन हिट करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।